औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों आज 12 तारीख दूसरा महीना 2025। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं रज़ाक भाई के पास आया हूँ दोबारा आप लोग के कहने पर। माशाल्लाह माशाल्लाह वीआईपी क्वालिटी के जानवर नज़र आ रहे हैं। अल्लाह पाक नज़र से बचाए। और दोस्तों शुरू करेंगे अल्लाह पाक का नाम लेके और प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेके शुरू करेंगे। वीडियो पूरी देखा करें, अच्छी अच्छी बातें होंगी, अच्छा शौक़ कराएंगे दोस्तों। जाना कहीं नहीं, आज वीडियो देखना लाजमी। तो मज़ीद शुरू करते हैं दोस्तों। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। दोस्तों इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म, तो आज रज़ाक भाई के पास दोबारा आया हूं। तो बहुत ही बड़े साइज़ की बकरी, अबलग प्रिंट, नायाब कलर देखें दोस्तों। माशाल्लाह माशाल्लाह फुल जंबो साइज में तैयार वाली बकरी है माशाल्लाह। तकरीबन करीब कितने दिन निकालेगी रज़ाक? 15-20 दिन निकालेगी दोस्तों। बकरियों का कलर तो देखें, बकरियां और भी आती है मगर दोस्तों इसका तो कलर का लाजवाब कलर है दोस्तों। तारीफ अल्लाह पाक की, अल्लाह ने बनाया है दोस्तों माशाल्लाह। खुश दांतों में कितनी है? दांतों में 4 है। रज़ाक भाई ने आज तो एंड कर दिया दोस्तों। देखें माशाल्लाह, शौकीनों को चीज आया। बिल्कुल बिल्कुल देखें दोस्तों, अल्लाह ताला ने कलर क्या बनाया दोस्तों। उस तरफ से लाल आया, इस तरफ से लाल दिल आया है दोस्तों माशाल्लाह। और चड्डा भी दुम की उठान हर चीज़ में ओके दोस्तों। चड्डा दिखा दो ज़रा, बिल्कुल बैठा हुआ चड्डा है दोस्तों, टूटा छूटा हुआ नहीं है। तो रज़ाक भाई आज ऐसा रेट बताना कि दोस्तों का शौक़ पूरा हो जाए, आपका रोज़गार हो जाए और शौकीनों का शौक़ हो जाए। भाई ये किसी और के पास बड़ा डिमांड होगा, लेकिन मेरे पास 90,000। दोस्तों देर मत करें, पैसे लगाएं और ये चीज़ मंगाएं। कम से कम 130-140 से कम। वाह जी वाह दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह। दोस्तों अगर किसी और के पास यकीनन होती तो इसका 1.5 लाख से कम ही या 1.5 लाख मूल करते सब। 90,000 में बकरी आपको मिल रही है, जंबो साइज़ की बकरी, जंबो माशाल्लाह। कलर देखें यार, अल्लाह पाक की तारीफ है। किसी दोस्त को चाहिए, दांतों में 4, किराया अपना लगेगा, कार्गो भी अलग से लगेगा। और रेट एक की कमी पेशी 1 रुपये की नहीं है। किसी दोस्त को चाहिए सिर्फ और सिर्फ 90,000 किसी दोस्त को चाहिए। रज़ाक भाई का नंबर स्क्रीन पर लिखा होगा, उस पर ही रब्ता करना है दोस्तों आप लोगों को। सिर्फ और सिर्फ 90,000 में, जाना कहीं नहीं, शौक़ पूरा देखना। आज वीडियो का एंड करेंगे आखिर में। आज तो माल बहुत अच्छा है, सस्तो। गरीब बंदों का शौक़ भी है, अमीर बंदों का भी शौक़ है दोस्तों। तो आइए मज़ीद देखते हैं। यहाँ से आपको जैसा लग रहा है, जैसे बकरा है खस्सी, ऐसा लग रहा है दोस्तों बकरा है खस्सी। देखें सीना, देखें यार, सिर्फ और सिर्फ 90,000 में दोस्तों। देर मत करें, ये बकरी मंगाए। मेरे कहने पे जो भी वीडियो देख रहा है दोस्तों, ये बकरी लेवे। एंड कर दिया आज रज़ाक भाई ने। तो मज़ीद देखते हैं शौक़ यहाँ से क्या कराते हैं जी दोस्तों। माशाल्लाह माशाल्लाह अभी आ गई पटेरी बकरी, वो भी 2 बच्चे के साथ दोस्तों। बकरी का चड्डा देखें यार माशाल्लाह माशाल्लाह। बकरी दांतों में कितनी है रज़ाक भाई? भाई दांतों में 4-6 की तरफ आने वाली है। बच्चे नरम आती है क्या ये? बच्चे ज़रा नीचे छोड़ें, ये देख लें दोस्तों, दोनों नर मादी, दोनों नर। ओए 2026 के लिए दोस्तों एक रख लो, 2026 की कुर्बानी के लिए। ये देख लें दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह, दोनों बिल्कुल दोस्तों हूबहू माँ की तरह। चड्डा बकरी का देखें यार, ये देखें दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह। एक 2026 की कुर्बानी के लिए छोड़ दो, एक बीडरिंग के लिए छोड़ दो दोस्तों। लाजवाब बकरी है, बच्चे भी लाजवाब, चल फिरने वाले। ये उन दोस्तों के लिए सही है जो नए एक दोस्त हैं, जो बच्चे पाल नहीं सकते, उनके लिए अच्छा है। बकरी के ऊपर मेहनत करे, बकरी बच्चे के ऊपर मेहनत करेगी दोस्तों। ये देखें बच्चे, बहुत ही बड़े बच्चे हैं दोस्तों माशाल्लाह। अच्छा रज़ाक भाई ऐसे नहीं मैं तारीफ़ें कर रहा हूँ और रेट भी बढ़ाते जाओ। रेट इंशाल्लाह मुनासिब होगा। रेट वो बताएं कि शौकीनों का शौक़ हो जाए। कम से कम 90,000 रुपए की होगी, लेकिन मेरे पास 70,000। 70,000 भाई, 70,000 में बकरी आपको मिलेगी। किसी दोस्त को चाहिए, ये भी मैं इंशाल्लाह दावे से कह रहा हूँ, 2 महीने के बाद 70,000 के बच्चे। भाई 2 महीने के बाद ये बच्चे जो ये रज़ाक भाई के, तो इन बच्चों के पैसे हैं सिर्फ और सिर्फ। बच्चे नीचे छोड़े, ये देखें दोस्तों, अभी तो 15 दिन के बच्चे। ये देखें चड्डा देखें दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 70,000 में बकरी आपको मिल रही है, 2 बच्चों के साथ, नर बच्चे दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें। जाना कहीं नहीं, आज वीडियो पूरी देखना। अच्छा शौक़ समझो। पंजाब वालों के लिए कितने की पड़ेगी? 75,000। और कराची वालों के लिए 70,000। कार्गो अलग से लगेगा दोस्तों, जहाँ भी जाएगी कार्गो अलग से होगा। तो जाना कहीं नहीं दोस्तों, वीडियो का अभी और मज़ा आएगा दोस्तों। पीछे माल बहुत है, जिसको भी जो चीज़ समझ में स्क्रीनशॉट करें, रज़ाक भाई को भेजें। तो मज़ीद देखते हैं यहाँ से शौक़ और रज़ाक भाई क्या कराते हैं जी दोस्तों। माशाल्लाह माशाल्लाह आज तो रज़ाक भाई ने भाई एंड कर दिया। आज गुलाबी बकरी भी एक आई है फुल तैयारी पे। नक्शा देखें यार, कानों की पट्टियाँ देखें, छोटे से मुँह वाली बकरी है दोस्तों। VIP
अगर किसी खिलाड़ी के पास होती तो उसकी बड़ी तारीफ होती। अच्छा, दांतों में कितने हैं? माशाल्लाह नुमाइशी है, चीज देखो माशाल्लाह माशाल्लाह। वो सेट घुमाए जरा रज़ाक भाई। दांतों में 4 6 की तरफ आ रही है। ये चड्डा देखें दोस्तों, बिल्कुल तैयारी पे दोस्तों, हफ्ता 10 दिन की कहानी है। तो रज़ाक भाई वैसा रेट बताएं कि शौकीनों का दिल जीत लो, आप यकीन करो। पता इंशाल्लाह रज़ाक का मुनासिब है, बिल्कुल 80,000। 80,000 में दोस्तों ये गुलाबी बकरी आपको फुल तैयारी पे मिल रही है। किसी दोस्त को चाहिए। अल्लाह के हुक्म से अच्छा, ये बच्चों के पैसे हैं। निकल गए इंशाल्लाह बच्चों के पैसे। ये माशाल्लाह देखें दोस्तों भाई, रज़ाक बकुल रज़ाक भाई के भाई बच्चों के पैसे, अगर ये बच्चे जो आ गए इंशाल्लाह बच्चों के पैसे हैं। सिर्फ और सिर्फ 80,000 बताएं। जी 80,000। 80,000 में दोस्तों किसी दोस्त को चाहिए जो थोड़ी बहुत मोहब्बत रज़ाक भाई आप लोग कर लेगा, मगर चीज़ है दोस्तों माशाल्लाह। लक्ष्य छोटे मुंह वाली बकरी है दोस्तों, किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए भी रब्ता करें। माशाल्लाह माशाल्लाह। सिर्फ और सिर्फ दोस्तों 80,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। VIP चड्डे पे बकरी है दोस्तों माशाल्लाह, मज़ीद और चड्डा बनेगा दोस्तों इस बकरी का। पूरी गुलाबी है, कहीं से भी कोई दब्बा नहीं है, काला ब्लैक। किसी दोस्त को चाहिए सिर्फ और सिर्फ 80,000 में, जो मोहब्बत है आपसे रज़ाक भाई कर लेगा इंशाल्लाह। तो मज़ीद देखते हैं यहाँ से और शौक क्या होता है। माशाल्लाह जी माशाल्लाह दोस्तों, आज रज़ाक भाई ने 3 बच्चे वाली बकरी लाई है, वो भी मुंडी बिगर सिंह वाली। बच्चे नर मादी है क्या है रज़ाक भाई? एक मादी है, 2 नर है माशाल्लाह। भाई 1 मादी 2 नर। जिस दोस्त को चाहिए स्क्रीनशॉट कर देना, जो भी चीज़ चाहिए रज़ाक भाई से रब्ता करें। बकरी का चड्डा देखें दोस्तों यार, 3 मशीन है माशाल्लाह। तीनों बच्चों को दोस्तों दूध पूरा हो जाएगा, जैसा बकरी का चड्डा लग रहा है माशाल्लाह। खिलाई करोगे तो मिल जाएगा। खुराक के ऊपर दूध होता है। बच्चे छोड़े नीचे, जिसके अपने बच्चे हैं ना, अपनी अपनी लगाए ये देख लें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों, तीनों बच्चे इसके अपने दोस्तों जाती। 2 नर 1 मादी। दांतों में बकरी कितनी है? दांतों में 4 हो चुकी है माशाल्लाह माशाल्लाह। बच्चे 2 पीले गर्दन में आए हैं दोस्तों, और 1 माशाल्लाह चीना मक्खी प्रेंड में आया है दोस्तों, ये देखें दोस्तों। अच्छा रज़ाक भाई, ऐसे नहीं कि बच्चों के पैसे लगा लो, ऐसा रेट बताओ कि एक ही बंदा आपसे रब्ता करे। जी 65,000 में दोस्तों, 65,000 में आपको मिलेगी। अगर मैं आपको बोलूँ 60,000 में दे दो, इसमें आपके चैनल के लिए 2,000 और कम होगा। मैं तो बोलता हूँ 60 में कर लो भाई। चलो आपकी मोहब्बत भाई 60,000 में 60,000 में किसी दोस्त को चाहिए भाई, इसके लिए रब्ता करें। 3 बच्चे हैं दोस्तों, किराया अलग से देना पड़ेगा। अगर मुझे पंजाब के दोस्त वीडियो देख रहे हैं तो उनको मेरे ख्याल से 65-68 की पड़ेगी, क्योंकि 2-2 हज़ार रुपये किराया लगता है एक जानवर का, छोटा हो चाहे 1 साल का हो चाहे 1 महीने का हो, तो एक दाने का 2,000 रुपये किराया लगता है रेलगाड़ी का। तो उनको पड़ेगी मेरे ख्याल से 68,000 रुपये की। तो कराची वालों के लिए सिर्फ और सिर्फ 60,000 में तीनों बच्चों के साथ किसी दोस्त को चाहिए। बच्चों के पैसे अल्लाह को मेहनत करोगे तो इंशाअल्लाह। ये देख लें दोस्तों, दांतों में कितनी बकरी बताई? दांतों में 4 दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 60,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। ये देख लें दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों, जवाब नहीं है दोस्तों माशाल्लाह। आज किसी दोस्त को चाहिए स्क्रीनशॉट करें, वो चीज़ मंगाए, जो चीज़ आपको समझ में आए, नंबर स्क्रीन पे लिखा होगा उस पर ही रब्ता करें। तो सिर्फ और सिर्फ 60,000 में। मज़ीद देखते हैं यहाँ से आपको शौक क्या कराता हूँ। जी दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह, आज तो भाई कलर के ऊपर कलर आ रहे हैं रज़ाक भाई के पास। फिर एक जी एक से एक हो गई माशाल्लाह, आज फिर एक अबलग दूसरी आ गई बकरी दोस्तों, गबन तैयारी पे, वो भी अबलग कलर, नायाब कलर में। दांतों में कितनी है? माशाल्लाह माशाल्लाह, पहला पेट है दोस्तों। चड्डा देखें, फुल तैयारी पे दोस्तों, लंबे थनों में दोस्तों, इसका थन बहुत लंबे बनेंगे दोस्तों। ये देखें दोस्तों, जिस्म बिस्म में दोस्तों ओके। किसी दोस्त को चाहिए रज़ाक भाई, रेट ऐसा बताएं यार, यकीन करो। 55,000 दोस्तों, 55,000 में आपको दे रहा हूँ, खाली के समझो कीमत में दे रहा हूँ। खाली की कीमत में आपको गब्बन बकरी मिले माशाल्लाह। नस्ल कानों की पट्टियाँ देखें दोस्तों, दांतों में 4, फुल तैयारी पे। मेरे ख्याल से 20 दिन लेगी, 15 दिन, 15-20 दिन लेगी दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 55,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें दोस्तों। बकरी की खूबसूरती देखें यार, कान भी बहुत लंबे हैं दोस्तों, हर चीज़ में पूरी है दोस्तों बकरी। सिर्फ और सिर्फ 55,000। तो दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 55,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें। तो मज़ीद देखते हैं यहाँ से आपको शौक क्या कराता हूँ। जाना कहीं नहीं, वीडियो पूरी देखें इंशाल्लाह। मज़ीद और पीछे अच्छा माल है दोस्तों। जी दोस्तों, फिर माशाल्लाह एक 2 बच्चों वाली बकरी आई है, गुलाबी टैप की, गुलाबी बिस्सर माशाल्लाह, कपली बकरी है दोस्तों। थन देखें, अच्छा एक बच्ची इसकी गुलाबी है। ये देख लें दोस्तों,
ये वाली मादी है माशाल्लाह। एक मादी है, एक ये नर है। जी हाँ। एक मादी एक नर माशाल्लाह। बकरी का चड्डा दिखा दे दोस्तों, ये देखे था गुलाबी चड्डा है दोस्तों, ताज़ी सुई है। दांतों में कितने हैं? दांतों में 4 है, 6 की तरफ आने वाली। दांतों में 4 है, 6 की तरफ आने वाली है। 2 बच्चे के साथ, बच्चे भी लाजवाब है दोस्तों। ये देखें ना दोस्तों, बच्चे छोड़ नीचे, इधर इधर बच्चे छोड़, इधर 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 ले आ जोड़। रज़ाक भाई ये इस तरफ से क्या घिटोली क्या है ये तो पैदाइशी है, रसोली इंसान को भी होती है। सही है। ये दोस्तों ये पैदाशी है, कोई मसला नहीं, इसका डाउट नहीं है, कोई जख्म वगैरह कुछ भी नहीं है। बताना फ़र्ज होता है। रज़ाक भाई मैं बताऊंगा भाई, मुझे जो चीज़ नज़र आएगी ना वो बताऊंगा, एक छोटा बड़ा नुक्स बताना चाहिए। तो रज़ाक भाई रेट ऐसा बताएं कि बस आपको पहला फ़ोन आ जाए। 55,000 में दोस्तों, 55,000 में बकरी मिल रही है। कोई लगाया नहीं, देखो अपने बच्चे दोस्तों ज़ाती माशाल्लाह खूबसूरत चड्डे के साथ बकरी है। सिर्फ और सिर्फ 55,000 में। बकरी को कान में पकड़ा अगले बच्चे देखें दोस्तों यार, 2-3 महीने के बाद बच्चों के पैसे हैं दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 55,000 में। किसी दोस्त को चाहिए दोस्तों इस बकरी के लिए रब्ता करें माशाल्लाह। 2 बच्चे छोड़ देना रज़ाक भाई, ये देख लें दोस्तों, ये देख लें दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 55,000 में किसी दोस्त को चाहिए, बच्चों के साथ है दोस्तों। आज मुझे जुकाम लग गया दोस्तों, मेरा आवाज़ थोड़ा चेंज है। ये देखें दोस्तों, अपने ज़ाती बच्चे हैं दोस्तों इसके, दोनों नर मादी। एक गुलाबी आई है और एक अबलक में आया। सिर्फ और सिर्फ 55,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें दोस्तों। मज़ीद देखते हैं यहाँ से आपको शौक़ क्या कराते हैं, जाना कहीं नहीं, वीडियो पूरी देखा करें दोस्तों। जी दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह, एक नायाब कलर में बकरी आई है। कौन सी नस्ल है ये रज़ाक भाई? जातन। जी हाँ, जातन में, लेकिन कलर इसका जो है पटेरी कलर माशाल्लाह पटेरी में दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह। स्कीइंग देखें और चड्डा देखें, फुल तैयारी पे दोस्तों, तैयारी पे बिल्कुल। ज़्यादा में ज़्यादा 10 से 15 दिन। ये खड्डा आ गया है दोस्तों, मगर 10-15 दिन लेगी, फिर भी खड्डे के ऊपर मत जाना। ये देख रहे हैं दोस्तों, कलर अच्छा है बकरी का। थोड़ी खुराक मांग रही है, बकरी नस्ली बकरी है दोस्तों। फिर खिलाड़ी बंदे के पास हो, खुराक अच्छी खिलाए बकरी को। अपने जोबन में आ गई ना बकरी दोस्तों, ये लाखों रुपए वाली बकरी है दोस्तों। रज़ाक भाई दांतों में कितनी है? दांतों में 4 है, 6 की तरफ आने वाली। रेट ऐसा बताएं, ऐसा नहीं मैं तारीफें करूं और आप रेट चढ़ा दो। किसी और के पास लाखों में बात होती है, मेरे पास है 60,000। 60,000 में दोस्तों बकरी मिल रही है। किसी दोस्त को चाहिए, जो मोहब्बत है थोड़ी बहुत, माशाल्लाह अल्लाह को कम से वजूद देखे, इसका जिस्म देखे, जो थोड़ी बहुत है रज़ाक भाई आपसे मोहब्बत कर लेगा दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए, 60,000 रुपये बोल रहा है, मगर बकरी के थन लंबे लग रहे हैं। अगर तैयारी पर आ जाए दोस्तों, दूध बकरी का अच्छा होगा। हाँ, और दूसरी बात बकरी का वज़न देखें, बकरी की गर्दन की टेढ़ा देखें माशाल्लाह, बिल्कुल सीधी ऊँट की तरह दोस्तों। ये देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 60,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। मज़ीद जाना कहीं भी नहीं दोस्तों, अभी तो और पीछे माल बहुत पड़ा हुआ है दोस्तों। वीडियो पूरी देखना, इंशाल्लाह हो सकता है किसी का कोई जहाँ भी नसीब लिखा होगा वहीं पे दोस्तों जाएगी बकरी या बकरा जो। और आज 2025 के कुर्बानी के बकरे भी हैं, वो भी आपको दिखाएंगे। तो मज़ीद देखते हैं और क्या है, सिर्फ और सिर्फ 60,000। जी दोस्तों माशाल्लाह, एक गुलाबी बिस्सर बकरी आई है, जिसके साथ 2 बच्चे माशाल्लाह। बच्चों का तारीफ अल्लाह पाक ने माशाल्लाह खुद अपने हाथों से बनाए, कितने माशाल्लाह खूबसूरत, दोनों एक जैसे दोस्तों। ये देखें दोस्तों, वाह जी वाह। और बकरी देखें दोस्तों, ये दोस्तों बकरी आपको दूध अच्छा देगी। दूध में इंशाल्लाह बच्चे देखें माशाल्लाह, दूध के पले बच्चे देखें माशाल्लाह। बच्चे नर मादी क्या है? ये नर मादी बच्चे हैं दोस्तों। बकरी का चड्डा देखें दोस्तों यार, बच्चे देखें माशाल्लाह। दांतों में कितनी बताई? दांतों में 4 है। रज़ाक भाई वो रेट बताएं, एक ही बंदा कॉल करे और मंगाए। तो इंशाल्लाह ऐसा होगा, ये भी बच्चों के पैसे होंगे 55,000। 55,000 दोस्तों। आज तो 55,000 रुपये की मेरे ख्याल से कम 65-70 बोलते हैं, लेकिन मेरे पास आज 55,000 रुपये की सेल लग गई है रज़ाक भाई के पास दोस्तों। ये देखें, और ये बच्चे देखें, मैं अपनी चीज़ की तारीफ नहीं कर रहा हूँ, चीज़ आपके सामने चीज़ है। गुलाबी बच्चे हैं दोस्तों, ये देखें गुलाबी बच्चे, 2 महीने चौड़े कानों वाले दोस्तों। ये देखें, सिर्फ और सिर्फ 55,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। दांतों में 4 दोस्तों, बकरी का चड्डा अच्छा है, बच्चे अच्छे हैं दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए, बच्चे छोड़ नीचे। सिर्फ और सिर्फ 55,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें दोस्तों। तो आइए देखते हैं मज़ीद यहाँ से आपको शौक़ क्या कराता हूँ, जाना कहीं नहीं, वीडियो पूरी देखना दोस्तों। जी दोस्तों, खस्सी बकरे भी ले आया रज़ाक भाई।
बच्चों का जिस्म देखें यार, दोनों हाथ के खस्सी दोस्तों, माशाल्लाह माशाल्लाह। जिस्म देखें यार, बच्चों का कलर भी लाजवाब, बच्चे भी लाजवाब दोस्तों। जिस्म ले जरा, आराम आराम से ले, जिस्म दिखाएं दोस्तों। दोस्तों आज मुझे जुकाम लगा है, उसकी वजह से मेरा ये देखे सीना। अच्छा दांतों में खीरे, दांतों में वो वाला, वो 11 महीने का है, महीने के डेढ़ में 2 दांत भाई ये 2 दांत है माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों, ये देखें दोस्तों, और ये 11 महीने का, महीने डेढ़ में 2 दांत आ गए। ये भी महीने डेढ़ में 2 दांत हो जाएगा दोस्तों, माशाल्लाह माशाल्लाह। रज़ाक भाई अकेला का भी बताएं और दोनों का इकट्ठे बताएं। मैं तो बोलता हूँ दोनों का ऐसा रेट बताएं, एक ही बंदा ले ले। तो भाई 1 10 जोड़ी दोनों के जी, अगर अलग से कोई लेगा तो ये 50 का, वो 60। देर मत करें दोस्तों, 1,10,000 में देर ही मत करें, पैसे लगाएं। ये बकरे मेरे कहने पे, तो ये कम से कम जो वाइट वाले 80-90 मेरे कहने पे दोस्तों पैसे लगा लें आप, यकीन करो। 75 से कम नहीं मिला। ये किसी और के पास होता 270 से कम वाकई नहीं मिलता। अगर अलग से कोई लेगा तो रज़ाक भाई, अलग से कोई लेगा तो फिर अलग से कोई लेगा तो ये 60 का पड़ेगा, जो वाइट 2 दांत है। जी, और ये जो लाल वाला जो 11 महीने का बता रहा हूँ 50। ये 60,000 रुपये का, ये 50,000। 50,000 रुपये का दोस्तों। मैं तो बोलता हूँ जोड़ी कोई ले उसके लिए फायदा। भाई जोड़ी जो भी लेगा उसका बकौल रज़ाक भाई के भाई फ़ायदा है। 1,10,000 में और क्या चाहिए दोस्तों, माशाल्लाह माशाल्लाह। तो आइए देखते मज़ीद यहाँ से आपको शौक क्या मिलता है, जाना कहीं नहीं, वीडियो पूरी देखा करें दोस्तों। जी दोस्तों, अभी आ जाए पंजाब के शौकीन, जो पंजाब के जानवर रखने चाहते हैं ना, वो आ जाए दोस्तों। एक तो 2025 की कुर्बानी हो जाएगा और एक बकरी आपके शौक में, तैयारी पे आपका शौक भी हो जाएगा, आपकी कुर्बानी भी हो जाएगी। अच्छा ये बच्चा जो आप नज़र आ रहा है इस बकरी का पहले ये पहला बच्चा इसका, ये अभी तैयारी पे ज़्यादा ये 15 से 20 दिन लेगी। 15 से 20 दिन लेगी बकरी, मुंडी बिगर सिंह वाली पंजाब की माशाल्लाह। और ये बच्चा कितने महीने का होगा? बच्चा तकरीबन 11 महीने का। 11 महीने का खस्सी बच्चा है दोस्तों। ये पहले का बच्चा है, एक दूसरे से जुदा नहीं होते हैं, बकौल रज़ाक भाई के। और मुंडी बकरी फुल तैयारी पे दोस्तों। आपका शौक भी आसान हो जाएगा और कुर्बानी भी आपकी आसान हो। ये देख लें दोस्तों, ये देखें दोस्तों। रज़ाक भाई दोनों का इकट्ठे बता दो और अकेला बकरी का अलग बता दो। तो मैं कोई जोड़ी लेगा तो एक ही पैसे होंगे, कमी पेशी नहीं होगी जी। 95,000 दोनों के 95,000। अगर अलग से बकरी तो बकरी 60,000 की पड़ेगी, बकरा पड़ेगा 40। बकरा पड़ेगा 40,000 रुपये का, बकरी पड़ेगी 60,000 में। जोड़ी कोई लेगा तो 95,000 में। अगर जोड़ी कोई बोले आपको 90,000 में दे तो फिर भाई रेट तो मेरा मुनासिब है, लेकिन चलो आपके मोहब्बत में 2,000 भाई मैं तो बोलता हूँ 90,000 में कर लो भाई। 90,000 में मेरे कहने पे जो भी लेगा दोस्तों। बकरी दिखा दो जरा, मुंडी बकरी है पंजाब की दोस्तों। इसका टांग ऊपर का चड्डा दिखाएं। और ये बकरी दूध में भी माशाल्लाह अच्छी होगी दोस्तों, ये बकरी दूध में अच्छी होगी, चड्डा भी माशाल्लाह इसका खाली है। बिल्कुल बिल्कुल। और बच्चा भी दोस्तों मक्खा चीनी दोस्तों। पहला बकरा इसका मक्खा चीनी, तो ये बच्चे भी मेरे ख्याल से मक्खा चीनी देगी। ये देख रहे सिर्फ और सिर्फ मैं तो बोल 90,000 में दोस्तों ओके हो गया। मेरे कहने पे जो भी लगा 90,000 में दोस्तों। दोनों मंगाए, कुर्बानी की कर लो। और ये दोस्तों मेरे ख्याल से ये 5 जानवर है, 5 90,000 में। बकरी के अंदर 2 बच्चे माशाल्लाह पल रहे हैं, 2 बच्चे आ गए, बकरी 3 हो जाएगी और एक आपका बकरा कुर्बानी हो जाएगा सिर्फ और सिर्फ 90,000 में। तो आइए देखते हैं मज़ीद यहाँ से आपको शौक क्या कराता हूँ। जी दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह, एक हिरन कलर की बकरी आई है जिसके साथ 2 बच्चे। चड्डा देखें यार, बार बार मैं दूसरे बकरी को देख रहा था, चड्डा माशाल्लाह लंबे थानों में, लंबे थानों बच्चे नर मादी कर रहा, नर मादी, दोनों बच्चे नर मादी है दोस्तों। ये वाली मादी मादी है माशाल्लाह। चड्डा देखा बकरी का। दांतों में कितनी होगी? दांतों में 4, पहला बच्चा दूसरा बच्चे पे। अच्छा दूसरे बच्चे पे है माशाल्लाह। थन के लंबे कितने दोस्तों देखें। अच्छा रज़ाक भाई ऐसा रेट बताएं कि रमज़ान के महीने में आपको दुआएं दें। बच्चे छोड़े नीचे, ये देख ले दो, नहीं करो यार दोस्तों। 42,000 में मिल रही है, ओके कर लो बस। बच्चे दूध माशाल्लाह आपको सब कुछ मिल रही है। सिर्फ और सिर्फ 42,000 में दोस्तों ओके कर लो, मंगाओ, रक्शे का किराया दे दो और बकरी ले लो दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 42,000 में 2 बच्चे, तो 2 बच्चे 2 महीने के बाद दोस्तों बच्चे तैयार कर लो आप। तैयार करो, बच्चों के पैसे बच्चे छोड़ दो, बच्चे छोड़ दो नीचे। सिर्फ और सिर्फ 42,000 दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 42,000 में किसी दोस्त को चाहिए, ये रज़ाक भाई आपको बकरी दे रहा है सिर्फ और सिर्फ 42,000 में दोस्तों। तो आइए देखते हैं मज़ीद यहाँ से आपको शौक क्या कराता हूँ। जाना कहीं नहीं दोस्तों, वीडियो पूरी देखना। अभी और भी खस्सी बकरे हैं, कुछ बकरियाँ हैं दोस्तों, जिसको जो नसीब में होगा वही मिलेगा दोस्तों।
जी दोस्तों माशाल्लाह रज़ाक भाई के पास 2 मंडे बकरे आए हैं 2025 की कुर्बानी में। 2 दाना खीर है क्या ये 10 महीने के अंदर 10 महीने के बच्चे हैं दोस्तों। आराम से आ जाएगा, अभी तो 5 महीने पड़े। 5 महीने, हाँ तकरीबन 1 महीना रमज़ान, तकरीबन 4 महीने पड़े हुए हैं, 5 महीने, हाँ हो जाएंगे दोस्तों। ये देखें दोस्तों माशाल्लाह दोनों एक ही माँ बाप के दोस्तों लग रहे हैं। हाँ कलर भी दोस्तों सेम है, जिस्म देखें। ये देखें दोस्तों माशाल्लाह, ये देखें दोस्तों। अच्छा रज़ाक भाई रेट ऐसा बताएं दोनों एक ही घर पे चले जाएं। ये रेट किसी और के पास होता तो बड़ा रेट बोलता, लेकिन मेरे पास 70,000। दोनों के 70,000 भाई, दोनों के 70,000 है। किसी दोस्त को चाहिए, अगर किसी और के पास होता तो ये 50,000 से कम नहीं मिलता। ये 50,000 से कम नहीं मिलता रज़ाक बकौल। ये देखें दोस्तों दोनों के 70,000 किसी दोस्त को चाहिए। ये देखें दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 70,000 में जोड़ा है दोस्तों। दोनों हाथ के खस्सी बकरे आपको मिल रहे हैं 70,000 में दोस्तों। ये देखें, तो आइए देखते हैं मज़ीद यहाँ से आपको शौक़ क्या कराते हैं। जाना कहीं नहीं दोस्तों, वीडियो पूरी देखा कर इंशाल्लाह देखें दोस्तों। ऐसा शौक़ कराता हूँ दोस्तों आप लोगों को। सिर्फ और सिर्फ 70,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इन जोड़ी के लिए रब्ता करें दोस्तों। खस्सी बकरे हैं दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 70,000 में रज़ाक गोट फार्म से आपको जानवर मिल रहे हैं, वो भी हाथ के खस्सी बकरे दोस्तों। ये देखें दोस्तों माशाल्लाह दोनों खूबसूरत दोस्तों माशाल्लाह, चल फिरने वाले VIP खाने पीने वाले हाथ के बने हुए बच्चे दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 70,000 में। रज़ाक भाई ये हिरन कहाँ से ले आया? शौक कराने के लिए ले आया। बिल्कुल तैयारी भी है क्या? नहीं, इसके साथ तोहफा झूठ है, लेकिन एक तोहफा है वो मैं आपको दिखा रहा हूं। ओए ओए इसके साथ भाई तोहफा भी है। ये दोस्तों आ गया तोहफा। ये देखें दोस्तों बिल्कुल 0 साइज और बच्चे की शौकीन है दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह। मादी है नर बच्चा क्या है यार दोस्तों? मादी मिलती नहीं है, बिल्कुल 0 साइज में। देखें किसी और के पास होता तो ऑन कॉल तो नहीं है ना? नहीं ऑन कॉल वाला मेरे पास। वाह जी वाह दोस्तों, ऑन कॉल नहीं है दोस्तों। ये देखें दोस्तों रज़ाक भाई दांतों में कितनी है? दांतों में 4। रज़ाक भाई इसका मैं तो बोलता हूँ रेट ऐसा होना चाहिए बस, तो पैसे इंशाल्लाह बच्चे के होंगे 2 महीने के पास। ऐसा रेट बताएं कि शौकीनों का शौक हो जाए पूरा और आपका काम। हाँ 55 दोस्तों 55,000 बता रहे रज़ाक भाई। अगर किसी और के पास हो तो कम से कम 70-75,000 में बोल। नहीं बस सही रेट अच्छा बोला आपने, दिल खुश हो गया रेट सुनकर। मैंने बोला शायद 80 बोलोगे 70, मगर ये कि वाकई दिल खुश कर लिया दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 55,000 में किसी दोस्त को चाहिए। हेरन टाइप की बच्चा और बकरी मिल रही है दोस्तों, बिल्कुल 0 साइज में बच्ची है इसके साथ दोस्तों। बच्चा उठाए बच्चा। ये देखें दोस्तों, तो दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 55,000 में किसी दोस्त को चाहिए। रज़ाक भाई का स्क्रीन पर नंबर लिखा होगा, उस पर ही रब्ता कर रहे हैं आपको। दांतों में कितनी बताई? दांतों में 4 है। तो आइए देखते हैं मज़ीद यहाँ से शौक़ क्या होता है वो कराता हूँ। जाना कहीं नहीं दोस्तों, एंड तक वीडियो पूरा देखा करें क्योंकि आज शौकीनों का शौक़ हो रहा है दोस्तों। जी दोस्तों रज़ाक भाई के पास एक कपली बकरी आई हुई है बिल्कुल तैयारी पे दोस्तों, अबलक पैर में। ये देखें दोस्तों, चेहरा दिखा देता हूँ और चटा दिखा देता हूँ माशाल्लाह, फुल तैयारी पे हो। सेट घुमाए जरा। दांत एक लड़ाई में टूटा हुआ है, लेकिन दांतों में ये पूरी नहीं है। दांत एक लड़ाई में वक़्त करके इसके टूट गए दोस्तों, एक दांत इसका टूटा हुआ है बीच से, ठीक है, लेकिन बुड्ढी नहीं है बकौल रज़ाक भाई के कि हो सकता है गिरी है उसके बाद टूटा है, जहाँ किसी के साथ लड़ी है उसकी वजह से गिरा है। सिर्फ रेट ऐसा बताएं कि रज़ाक भाई ऐसा होगा, अल्लाह का आप फोटो में रज़ाक भाई आप पागल तो नहीं है। 45,000 में दोस्तों बकरी मिल रही है फुल तैयारी पे। 40-45,000 मैं आपको तैयार बकरी दे रहा हूं। फुल तैयारी पे दोस्तों बकरी मिल रही है 45,000 में। ये देखें दोस्तों 45,000 में लूट लो रज़ाक भाई को फुल तैयारी पे। 2 बच्चे आ गए, पैसे आ गए, सिर्फ और सिर्फ 45,000। वाह जी वाह, 20-25 दिन लगी बच्चे देने में। ये उन दोस्तों के लिए सही है जिनका सफ़र ज़्यादा है। सिर्फ और सिर्फ 45,000 में दोस्तों बकरी मिल रही है। तो आइए मज़ीद देते हैं यहाँ से आपको शौक़ और क्या होता है। जाना कहीं नहीं दोस्तों, एंड तक वीडियो देखा करें, इंशाल्लाह मज़ीद और भी शौक़ है यहाँ से। तो आइए देखते हैं दोस्तों, एक दूसरा खस्सी बकरा आ गया रज़ाक भाई के पास। दांतों में खीरा है, ये भी 11 महीने का बच्चा है दोस्तों। अबलक प्रेंट में खस्सी, हाथ का ब्लेड का समझो। ये देखें दोस्तों, कमर देखें बच्चे की, बिल्कुल दोस्तों खाने पीने में VIP है, चला फिरा के जिससे भी ले तो तसली करके लिया करें। जिस तरह भी मैं वीडियो कॉल पर जानवर देखता हूँ, जिससे भी ले पहले वीडियो कॉल पर देखें अगले बंदे के पास जानवर है या नहीं है, आप लोगों को ब्लैकमेल करता है। तो रज़ाक भाई रेट बताएं।
35,000। 35,000 में आपको ये हाथ का खसी मिल रहा है दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें। अब लग बच्चा है बिल्कुल तैयार दोस्तों। 2025 की कुर्बानी आपकी हो गई 35,000 में। 2 महीने 3 महीने खिलाओ, इंशाल्लाह मज़ीद आपका जानवर 60-65 हज़ार का बन जाएगा, मगर अभी आपको 35,000 में मिल रहा है। तो आइए देखते हैं मज़ीद। मेरा का वीडियो का एंड हो गया, वीडियो का एंड हो गया। दुआ में याद रखना, अल्लाह पाक आप लोगों का साया आप लोगों के बच्चों के ऊपर रखे और बच्चों का साया ज़िंदगी भर आप लोगों पर रखे। ऐसी वीडियो देखते रहें, इंशाल्लाह मुझे सपोर्ट किया करें। और डेरा गाजी खान, डेरा इस्माइल खान की लोकेशन से बचे रहें। आजकल फराडगिरी चल रही है, वीडियो कॉल पर जानवर देखें, तसल्ली करें अगले बंदे के पास है या नहीं है, फिर लिया करें।